तो यार आज की वीडियो में मैं आपको अपने परिंदों का शौक करवाऊंगा। आजकल इनका सीजन भी चल रहा है तो आपको शौक करने का मजा भी आएगा। मैं अकेला था तो मुझे वीडियो बनाने के लिए एक स्टैंड की जरूरत थी। स्टैंड को मैं छत के ऊपर लेके आया और उसको एक जगह पर रखा। यार छत इस वजह से इतनी गंदी है क्योंकि छत पर काम हो रहा है। तो सबसे पहले यार ये लाल मुर्गा चेक करें। ओरिजिनली इस कलर को पीला कलर भी कहा जाता है। यार हर लिहाज से ये मुर्गा बहुत ही अच्छा है। इसमें 5 कलर है जो कि बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। इसके बाद यार ये ब्लैक पट्टा चेक करें। ये तो एंडी है, माशाल्लाह बहुत ही कमाल का पट्टा है। यार अभी ये 5 मंथ का है तो सोचिए जब साल का होगा तब क्या चीज बनेगा। उसके बाद यार स्लेटी पट्टी चेक करें। हर लिहाज से बहुत ही कमाल की पट्टी है। अगर इसकी ब्रीड में अपने पीले मुर्गे के साथ लेता हूं तो मुझे पक्का यकीन है कि शाहरुख खान जैसे बच्चे निकलेंगे। आपने मुझे कमेंट्स में बताना है कि ये कौन सी नस्ल है और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज।